Good morning, Azan. Yep. Good morning, everybody. Hi, good morning, everybody. We just woke up. Yes, we just woke up. And my mom had a crazy dream. My dream just started and I just woke up. Okay. I didn't get to finish my चलो अभी उठे. अभी इस वक्त -6 फील हो रहा है बाहर. ठीक है. हो नहीं रहा है -6. ओके जी. -6 टेम्परेचर है जी इस वक्त. राइट. Oh, it's cold. How is it outside? Let me see. Ooh. Outside looks good. Okay, then let's go outside. Yeah, let's go outside. Here you go, Azan. It's still so cold. The chipmunk is back. That chipmunk is back. He's trying to get in my car. Oh, yeah, that's the one. So mostly people are sleeping. Look at him, look at him, look at him. Yeah, here is chipmunk. That kind of even looks like a squirrel. Maybe it's a squirrel. Oh, it's foggy weather. वो देखो उधर सारा हो गया यहाँ चल के देखते हैं. Oh, things are. ये देख. डिटर्जेंट हमारा जो ना फ्रीज हो गया बाहर पड़ा. ये रहेगा तो इवन चेयर्स भी फ्रीज है. सुनो वो कभी उठ रहे हैं. चलो. सर पे ले लो हुडी को. Oh, Really cold. it's cold, man. I know I said last night the temperature feels like 2,000 minus. Now it feels like 9,000 minus. 9,000 minus. Okay. Are you allowed to walk on this road? Oh, man. Azan. Really cold. The trees are tall. not taller than me. Oh, look. I found a pine cone. I know exactly what to do with it. Okay. Look at those trees, man. Yes, guys. There's no way we're seeing that water. Oh. Look at all of that. Azan, वो देखो sun. Oh, the sun looks like a moon. Sun looks like a moon. Now I'm gonna do what I have to do with this pine cone. It's gonna be cool. Look at this, man. That's sun. यार स्नो से एक्साइटमेंट हो रही है कि विंटर हो जाए. हाँ, विंटर हो जाए.
ये है जी आइस वाली ग्रास। गाइस आप लोग अपनी साइकिल से भी जा सकते हैं। और आप मोस्टली यहाँ देख रहे हैं बहुत स्मोकी है, और मुझे अभी इतनी देर बाद पता चला कि पानी के अंदर कुछ है भी। अभी तो बादलों में छुपा हुआ है सूरज। Guys, do you think there might be fishes in the water? पता नहीं, हमें तो नहीं पता, आपको पता है? नहीं। हम तकरीबन ऑलमोस्ट अपने कैंपिंग पॉइंट से 30 किलोमीटर दूर आए हैं विटनी में। हमने पानी लेना है, थोड़ी वुड लेनी है। तो ये हमारी है जी फ्रेश मार्ट, ठीक है अजान? ये हूँ जी मैं। हाँ ये है जी अजान। चलो आ जाओ चलते हैं फिर। पानी की बोतल बस। हाँ हाँ उन्हें केस ले लिया ना हमने पूरा। आ जाओ, घर पे पड़े हैं हमारे। Wait, I know the perfect milk. I did Azan, not. grab one this. ये देखें जी, यहाँ से आप वुड आपको चाहिए, फॉर सेल है, $10 ईच। तो आप यहाँ पे जो है ना उसमें लॉकर में पैसे डाल दें। ये हम डाल देंगे जी $20। $20 डाल दिए। अब हम 2 पैक लकड़ी के ले लेंगे यहाँ से। अब जी हमने अपनी बोट, पानी, जो हमें चीज़ें चाहिए थी वो हम ले ली हैं, लेकिन हम अपने तकरीबन एज आई टोल्ड यू बिफोर हम अराउंड 30 किलोमीटर दूर आए थे। इट्स कॉल्ड विटनी। अगर आपके पास कैंपिंग पे आए हो तो आपके पास वुड्स नहीं है, तो जो वहाँ का जो नियरेस्ट स्टोर है कन्वीनियंस, वो तो क्लोज्ड है फॉर सम रीज़न। तो फिर आपको अराउंड अप्रॉक्सीमेटली जो ना ये विटनी आके वुड लेके जानी पड़ेगी। अगर उसका साइन। उसका साइन। गाड़ी पुल ओवर कर सकते हो आप। अजान ने कूदी होके सो गया और स्नोरिंग कर रहा है। ये हमारा कैंप आ गया। हाँ रिवर्स ही लगा दो। यहाँ पे भी बर्तन खुद ही धोने पड़ते हैं। ये ना अभी सोचते हैं करते हैं। आदमी लेके आए खाली हो जाते हैं। बर्तन खाली हो जाते हैं। वो मेरा ख्याल है तुमने आइस बॉक्स में रखा, और उसमें से मुझे वो भी तो ला के दो ना, अपने वो पोटैटो वाले बग्स। बग्स कहते हैं उनको यार। हमारी चीज तो देखो क्या कह रही है अजान। क्या? वो कह रही वो पोटैटो वाले बग्स तो लेके आओ। पोटैटो एक टूट गया। हैश ब्राउन को जो है ना बग्स कह दिया। अजान इतनी देर में तो ऑयल बर्न होती है क्या मेरा? इतनी देर में जान के। अच्छा चलो वो जरा खोलो हमारा मेरे। इसका तोड़ दूंगा। सोने नाइफ ले लो ना, वो वाली इसकी नाइफ ले लो। अजान उसको टेढ़ा करके खाली खोलो। चाय चाहिए। What is chai? What is chai? टी अजान टी। What is tea? आपको नहीं पता। आप अब जब टी पियोगे तब पता चलेगा। अभी तो आप पीते नहीं हो ना।
अजान का ब्रेकफास्ट रेडी हो गया जी। अजान क्या खा रहे हो आप? I am eating egg slice. एग स्लाइस। अपनी कैप ऊपर करो ज़रा। चलो गुड। My name is AZAAN. अच्छा अच्छा। नाश्ता हमारा है जी रेडी। और हमारे अब मैं अपने पापा को खा लूँगा। अच्छा, अपने पापा को खाना है। हमारे पास हॉट डॉग भी है, हैश ब्राउन है, हाफ फ्राई एग है, ओह वाह कॉर्न भी है। मैं थोड़ा सा साइड A lot of corn. बाकी ऊपर ही रख दो, फिर पिएंगे। आज मैं बहुत हाँ, क्या अभी क्या खा। कर रही हो? अच्छा पियो। ना आपको दूं थोड़ी सी टी। These guys are evil. Evil. Have you seen the skeleton with more skeleton faces? Oh आपने no. वो देखा है? वो जो स्केलेटन है वो ना, देखो। जो ग्रेव में से हैंड निकला वो उसको नेल पॉलिश लगा रहा है। ये देखो। See? He's making a lady half nail polish. Oh. Pedicure, manicure। चलो let's see what we have further. अजान वो भी देखो सामने। उनको वो दो को तो लगता फांसी दी हुई है। अब अजान हम कहाँ जा रहे हैं? म्यूजियम। We're going to the museum. अब हम जा रहे हैं जी एल्गोकिन लॉगिंग म्यूजियम। Okay, guys. Now we're going to our museum, and I asked my mom how did the animals stay still? They're real, yeah. And she said they're frozen. Yeah. I thought the wolf. I was thinking last night the wolves. That how their mouth was open, that they put sticks inside so their mouth stays open. That's what I thought. Okay. Okay. Let's see. Yep. ये क्या है? I got 2 sticks. I grabbed this one and then I pulled this one with this one. Okay. And you know what I'm going to do with this one? This kind of looks like something. This kind of looks like something. Can you guys guess? This kind of looks like something. क्या है ये लग रहा है आपको? Oh, it can be a deer. I'm a deer. I'm a deer. Yeah. And now I'm a big deer. अजान तो डियर बन गया। I'm shading my what? छोटू अभी ना जंप लगाना। Hey.
ये हैं जी, अगर आप पहले भी आ चुके हो या जब नेक्स्ट वन हो तो विजिटर सेंटर पे आओ, यहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। मैप ले लें अपना, देन यू कैन गो वेयर एवर यू लाइक। Hi there. Look at the beautiful paintings. अजान सबसे प्यारी कौन सी लगी आपको? वो देखो आपका बेर जो है। अजान किधर बैठा हुआ? छोटी सी चिड़िया। हाँ, वो देखी। ये डियर देखो, डियर। डियर तो देखो। चूहा। ये चूहा नहीं है, ये वही है आपकी जो चिंगमंग है ना, छोटी वाली। और देखो और है कुछ। अजान देखो नीचे सारा उसका जो बनाया है ना, वो भी सारा रियलिस्टिक बनाया है। Oh my God. ऊपर देखो, वो कौन है? और ऊपर कौन है? वो देखो उसको देखो। वो कौन है ये जो बीच में है? वो ऊपर चिड़िया। ये हाँ, ये क्या ये था? बीच में ये जो ये हाँ पता नहीं। बाहर दिख के अंदर से। है हाँ, अजान का रियल फ्रेंड आ गया अब तो। अजान ये देखो, लुक एट दिस बर्ड। अजान ये भी है ऊपर भी। अजान उसकी बेबी। बेबी, ये बेबी भी। ये अजान ये नेस्ट बेबी बिस्किट। एक तो सबर होल तो है, नीचे देखो नेस्ट है। आगे अजान ये देखो मौस आ गए। इतना बड़ा ही होता है ये। कर सकते हैं यहाँ पर। लाइव बिट्स के साथ फिशिंग भी कर सकते हैं। तुम्हारा काम के लिए तुम कहते हो, तुम फिर और मुझे लगा कोई ऊपर बैठा देख रहा मैं।
ये इस तरह के हम ब्रीफ केस से तो देख क्या यार मेरे प्लेन भी आ गए। पोस्ट ऑफिस स्टैम्प है, हाँ स्टैम्प लगती है। ये मेरा ख्याल पीछे आ जाओ ज़रा, पीछे से व्यू अच्छा नज़र आएगा। आ जाओ चलो। Look at this jungle. अजान उसको बेटा एडजस्ट कर लो। So right now we are live on Algonquin का जो सर्विस सेंटर है उसके लाइव कैम के ऊपर। right now you can see here, you can see, Can you see me, guys? yes we can see you. Show me, where are you? अपना सर तो पीछे करो ना, मुझे तो बिल्कुल नहीं आ रहा। आप Here. here, हाँ yes you are right. छोटू ही देख। विजिटर सेंटर से अब हम जाएंगे ट्रेल के लिए। ये हमारे पास जो ना नियरेस्ट 3 प्लेसेस हैं। पहले थोड़ा सा इस ट्रेल पे जाते हैं और फिर जो ना हम नेक्स्ट जो ना बिग पॉइंट्स पे चले जाएंगे। ठीक है जी? ओह यस, give him. Oh, she will come back, okay? बुलाओ ना, बुलाओ तो सही है ना। छोटू आ गई, इधर करो। यस, छोटू के पास आ गई। ब्रेड भी ले रही। हाँ वो देखो उनके पाँव पे टैग लगे हुए, रेड एंड वाइट। के पास है ऐसी थोड़ा आगे चले जाओ, आप आहिस्ता से जाना, लेकिन वो ना मुंह पर ही जा रही है, वो अजान के पास भी आ गई। Good girl. Me too. Good. जो मुझे चुटकी काटी थी। ये मजे का छोटू देख कैसे खाती है, जैसे इसको दोबारा ना मिलना नहीं है। वो मेरी जा रही है।
नहीं जी, हमारी है ट्रेल वॉक। आ गई, फिर से आ गई। छोटू के पास भी आ गई छोटी। Climb this tree. Should I try and climb this tree? Yes, you can try. Can you try? Can you try? No, I don't want to try. You don't want to? Yeah. Yeah, neither do I. There's a spider web right there. Oh, कोई गाड़ियों का शोर नहीं, कुछ नहीं। छपैया! ये मेरा बोला। आ रहा मजा ट्रेल का। नेचर इज ब्यूटीफुल। ऐसे बस राउंड लगा के आ जाओ। आजाद, पानी है नीचे। ये फिर आ गई इधर। ये बैठी तुम्हारे पास दो, एक ऊपर एक नीचे। ये देखो कोई फीड कर रहा था इधर नीचे ना उनको। ये ट्रेल की वॉक जो ना मजे की रही है ना फजान। It's a beautiful sunset view now. Oh wow. Sunset view from the jungle. Deep and dark. Have a look at this trail. All the way down behind me. Yeah. Oh, look around, man. चलें ये भी आपको दोनों ही मज़ा करवाते हैं। Oh my God. Look at this. Azan, go further down. Further? Yeah. Ooh.
beautiful view around here. Look at this. पापा मारो आप हैवी हो। Oh, नहीं मैं नहीं मारूंगा तू बेटा। मारे यार क्या? No. एक दफा प्लीज। आपके शूज ठीक हैं। बीवर इधर ही था। हाँ, इधर ही फिर रहा होना वो। और छोटू, वो देखो बाहर क्या निकला हुआ। नहीं बीवर नहीं है ये। अजान वो छोटा क्या कहते हैं उसको आप? मोंगोज। हाँ, वो देखो भागा जा रहा मोंगोज। Look at this view. There you go. Here is the beaver. I think I see another one. Yeah. हाँ, यहाँ पे और भी हैं। ओह वाह। There's tons of beavers here. वो देखो भाई उसके ऊपर भी बैठा हुआ है। ये फिर बीवर का बेबी होगा जो बाहर दौड़ा रहा। मे बी मोंगो नहीं होगा लेकिन। Then why was he running so fast? ये bridge unstable है। हाँ, लग ऐसे रहा है। लेकिन इधर अजान, इधर आओ इधर छोटू। वो देखो एक से ज्यादा उधर फिर रहे हैं। हाँ वो देखो, पूरा घर है उधर। वो देखो यहाँ पे भी है, वो आगे भी फिर रहे हैं जहाँ पानी वेव कर रहा है। उनका पूरा घर है ना, ये बीवर्स का ही है। हाँ पूरा घर है बीवर का उधर। चलो जी, गुड। चलो हमारी ट्रेल भी एंड होने वाली है जी, और हमें बहुत आज का मजा आया। बहुत मजा आया। हाँ, ठीक है, चलो हैप्पी लेकिन हो ना? कल हमने और मजा करना है। ठीक है, लेकिन मुझे नहीं पता हम कल किधर जा रहे हैं। कल की कल देखेंगे जब सो के उठेंगे ना खैरों से। हाँ हाँ माँ, मेरे ख्याल में जगह जो आप कह रही थी बीवर लेक। ओ चलो अब हम बाहर जा रहे हैं पार्किंग की तरफ। ठीक है जी जी। बागड़ बिल्ली, ये यहाँ से व्यू देखो ट्रीज का। अजान वाह। अजान आगे फिर बर्ड्स हैं। I wanna feed them. ओके, I wanna feed the birdies. गो फर्दर डाउन। अजान चिकमंक्स भी हैं। अजान हैं, ये डिफरेंट से है। चलो अजान आगे तो जाओ ना बेटा। अजान ये चिकमंक को ही दे दो आज फूड। ओ आ गई, छोटू के पास आ गई। ट्रेल वॉक हमारी हो गई है जी डन। अब देखो नेक्स्ट क्या होता है जी। वापस जाते हैं हम अपने कैंपिंग साइट पे। अब हमारी पार्किंग में गाड़ी रह गई है, बाकी सब लोग जा चुके हैं। ओ आ गई। और बॉक्स के ऊपर रखते हैं। चलो आप रखो। अभी अपना रखो। पापा इधर आओ। अच्छा आता हूँ मैं। वो देख कैसे भूखा भर लिया उसने। अजान
जो स्प्रूस बॉग था वो हम वॉक करके आ गए पूरा। अब हमारे पास है बिग पाइन्स, सो लेट्स गो। ये हमारी है जी बिग पाइन ट्रेल। चलो लेट्स गो गाइस। इधर से बैठने के लिए बनाया डेक। अच्छा, अब यहाँ से किधर जाना है? मुझे क्या पता। ये नीचे की तरफ जाना है। Guys, can you give me my Guys, look at me. Yes. I am having a vacation. This does count as a vacation. Okay. Kinda. This is my traveling stick. I don't know what to name him. I'm gonna name him Bobby. Bobby. Bobby? What is that? आ जाओ। Bobby. It's just a name. Bobby. इधर लीक आ रहे हैं। Lucy. चलो भी ये ट्रेल भी हमारी ऑलमोस्ट एंड होने वाली हो गई होपफुली। Look at this tree again. चलो जी। This is a resting tree. Resting tree. This is what you call a real resting tree. You know what I want to do? Really want to winter again? I want to do something in winter. See, well, you have that board and you have those two sharp sticks. And you go down. देख के भी देख के। And we go down Snow Mountain. मारा था स्टार्टिंग। चलो अजान लग रहा फाइनली हम देख रहा हूँ बाहर निकल ही रहे हैं ना। ओह माय गॉड, here you go. As you guys see, we made it out of the jungle and it was hard. It took us a long time. We made it back and now we're having dinner. Preparing dinner. ये हैं जी अजान साहब के लिए चिक्स एंड चिकन। ये हाँ, ये है जी हमारा चिकन और ये हैं हमारे क्वाइल और वो अजान साहब के लिए हीट है जो वो एंजॉय कर रहे हैं। Enjoy. राइट। नाम क्या था उसका बोलो? निकी नहीं। निकी मिनहाज। नहीं। क्या था? नेक। निक। निक। वो आराम से चल रहा था। वो उड़ रहा था। उसके माँ बाप उसके पीछे। वो उड़ रहा था और दरख्त पे लग गया। उसके माँ बाप को नहीं पता चला। वो ये लास्ट नाइट हमें बहुत औस पड़ी थी, हमारा सारा जो है ना कैंप वेट हो गया था, लेकिन आज हमने थोड़ा सा उसको और सिक्योर किया, प्लास्टिक बैग ऊपर डाल दिया, सो होपफुली इट विल हेल्प। इसका हमारा लास्ट मेन्यू कबाब रोल। डिनर कबाब। हेलो देयर, इस वक्त रात के तकरीबन 12:30 बज चुके हैं और टेम्परेचर जो है कि फील्स लाइक -3 और आई एम इन माई कैंप। अजान ऑलरेडी सो चुका है
तो बस अब रेडी टू स्लीप है। इंशाल्लाह कल फिर दोबारा मुलाकात होगी, और कल वैसे भी हमने 2 बजे चेकआउट कर जाना है, करूँगा। ओके, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।